हेलो भाइयों, मेरा नाम है डी और आप देख रहे हैं डीज हार्डवेयर। इस वीडियो में हम एक पीसी बिल्ड के बारे में बात करेंगे जो कि एक वर्चुअल पीसी बिल्ड रहेगा। इस पीसी के स्पेसिफिकेशन मैंने गेमिंग, एडिटिंग और स्ट्रीमिंग को ध्यान में रखते हुए सिलेक्ट किए हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको हर एक कंपोनेंट के बारे में बताऊंगा और मैंने वो कंपोनेंट क्यों सिलेक्ट किए हैं वो भी मैं बताऊंगा। तो हमारे पीसी बिल्ड का पहला कंपोनेंट है सीपीयू, जो कि मैंने सिलेक्ट किया है AMD की तरफ से सेकेंड जनरेशन Ryzen 5 2600। ये प्रोसेसर में आपको 6 कोर और 12 थ्रेड्स मिलते हैं, जो कि इनफ है गेमिंग, स्ट्रीमिंग और एडिटिंग करने के लिए। इसकी बेस फ्रीक्वेंसी है 3.4 गीगाहर्ट्ज और ये बूस्ट कर सकता है अप टू 3.9 गीगाहर्ट्ज, डिपेंड्स ऑन आवर कूलिंग। ऑनलाइन अगर आप इसको चेक करेंगे तो आपको 16,700 MD कंप्यूटर से मिल जाएगा, लेकिन अगर आप ऑफलाइन ढूंढते हैं तो आपको अराउंड 16,000 के अराउंड मिल जाएगा। Ryzen 5 2600 के साथ आपको एक स्टॉक कूलर मिलता है जो कि है रेज स्टेल्थ। ये कूलर काफ़ी है आपके CPU को कूल रखने के लिए अगर आप ओवरक्लॉकिंग नहीं करते। अगर आप ओवरक्लॉकिंग करते हैं तो आप कूलर मास्टर की तरफ से हाइपर 212 120 mm एयर कूलर के साथ जा सकते हैं, जो कि आपको AMD कंप्यूटर्स पे 2,870 रुपीज़ तक मिल जाएगा। अगर हम मदरबोर्ड के बारे में बात करें तो हमारे पास 4 ऑप्शंस है। पहला B350, सेकेंड X370। B350 और X370 चिपसेट्स वाले मदरबोर्ड है जो कि है प्रीवियस जनरेशन वाले, और आपको अगर सेकेंड जनरेशन राइजर प्रोसेसर उस पर चलाने हो तो आपको बायोस अपडेट लगेगा। और अगर तीसरे और चौथे ऑप्शंस के बारे में बात करें जो कि है B450 और X470, वो अभी लेटेस्ट जनरेशन वाले चिपसेट वाले मदरबोर्ड है। तो इस बिल्ड में हमने सिलेक्ट किया है MSI B450 टॉमाहॉक। इस मदरबोर्ड को काफ़ी सारे लोगों ने अच्छा रिव्यू दिया है। अगर इस मदरबोर्ड के स्पेसिफिकेशन के बारे में हम बात करें तो आपको ये मदरबोर्ड में 4 स्लॉट मिलेंगे रैम के लिए, एक PCIe स्लॉट Gen 3x16 मिलेगा, और अगर आपको एक से ज़्यादा GPU लगाने हो तो आप इसमें AMD क्रॉस फायर कर सकते हैं। अगर आप APU खरीदते हो तो ऑनबोर्ड ग्राफिक्स के लिए आपको यहाँ पे एक DVI-D और एक HDMI 1.4 पोर्ट मिलेगा। इसके अंदर आपको 6 SATA पोर्ट मिलेंगे और एक M.2 स्लॉट मिलेगा। अगर कनेक्टिविटी की बात करें तो आपको यहाँ पे एक USB 3.1 Gen 2 टाइप C मिलेगा, 3 USB 3.1 Gen 2 टाइप A मिलेगा। दोनों ही सुपर स्पीड है, यानी कि ये 10 Gbps का डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। उसके अलावा आपको 2 USB 3.1 Gen 1 मिलेगा और 2 USB 2.0 मिलेगा। और उसके अंदर मदरबोर्ड के अंदर 4 USB 2.0 के कनेक्टर्स हैं, तो आपको इन टोटल 6 USB 2.0 मिलेंगे। और साथ में ही 5 से 6 सिस्टम फैन हेडर्स मिलेंगे। इस मदरबोर्ड की खास बात यह है कि इसमें बायोस फ्लैशबैक बटन आता है, जो कि आपको अगर बायोस अपडेट करना हो और आपके पास CPU और रैम ना हो तो काम आता है। अगर आप इसकी ऑनलाइन प्राइस देखेंगे तो आपको अराउंड 10,600 में मिलेगा MD कंप्यूटर्स। अगर रैम के बारे में हम बात करें तो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट की है 8 GB की कोर्सर वेंजन LPX की सिंगल स्टिक 3000 मेगाहर्ट्ज वाली रैम। ये रैम आपको MD कंप्यूटर्स पे 5,850 की मिल जाएगी। 8 GB की रैम इनफ है गेमिंग के लिए, स्ट्रीमिंग, एडिटिंग के लिए और स्ट्रीमिंग के लिए। हालांकि अगर आपको एकदम स्मूथ परफॉर्मेंस चाहिए स्ट्रीमिंग और एडिटिंग करते वक्त तो आप 16 GB रैम तक जा सकते हैं। स्टोरेज के लिए हम बात करें तो मैंने यहाँ पे 2 ड्राइव सिलेक्ट करी है। पहली 120 GB की SSD जिसमें आपका विंडोज़ रहेगा ताकि आपको बूट टाइम अच्छा मिले, और आपकी गेम लाइब्रेरी के लिए 1 TB की सीगेट की तरफ से 12 कूड़ा 7200 RPM हार्ड ड्राइव। अगर आप SSD की ऑनलाइन प्राइस चेक करेंगे तो आपको ये 1,830 रुपीज़ की मिलेगी, और वैसे ही अगर आप हार्ड डिस्क की प्राइस देखेंगे ऑनलाइन MD कंप्यूटर्स पे तो आपको 3,200 पे मिलेगी। अगर ग्राफिक्स कार्ड के बारे में बात करें तो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया है जोटेक की तरफ से GTX 1060 6 GB वाला वेरिएंट। अगर आप चाहते हैं कि आपकी हर गेम्स हाई सेटिंग्स पे
चले, 60 FPS पे चले, तो ये कार्ड एक इनफ रहेगा आपको 60 FPS अचीव कराने के लिए। ये कार्ड पे आप आराम से AAA टाइटल्स, लेटेस्ट AAA टाइटल्स और आने वाले AAA टाइटल्स भी खेल सकते हैं 60 FPS पे। ये जो कार्ड मैंने सिलेक्ट किया है वो ड्यूल फैन डिज़ाइन वाला है, और अगर आप इसकी ऑनलाइन प्राइस कंपेयर करेंगे एमडी कंप्यूटर्स पे तो आपको अराउंड 24,400 पर मिलेगी। और अगर आप AMD के साथ जाना चाहते हैं तो आप इसके बदले में RX 580 देख सकते हैं। तो अगर पावर सप्लाई के बारे में हम बात करें तो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया है कूलर मास्टर वॉट एलिट 550 वॉट का पावर सप्लाई। अगर हम देखें तो 550 वॉट इनफ रहेगा सभी कंपोनेंट्स के लिए, और अगर आप ओवरक्लॉक भी करते हैं तो ये पावर सप्लाई इनफ रहेगा एडिशनल पावर सप्लाई करने के लिए। अगर आप इसकी ऑनलाइन प्राइस देखेंगे तो आपको ये एमडी कंप्यूटर्स पे 4,550 रुपीज़ तक मिल जाएगा। अगर कैबिनेट के बारे में बात करें तो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया है कूलर मास्टर की तरफ से MB500, जो कि एक मिड टावर कैबिनेट है। इस कैबिनेट में आपको टेम्पर्ड ग्लास साइड पैनल मिलेगा और RGB फैंस मिलेंगे। इस कैबिनेट में ATX, माइक्रो ATX, मिनी ITX फॉर्म फैक्टर वाले मदरबोर्ड सपोर्टेड है। अगर आप इसमें देखें तो आपको इसमें फ्रंट साइड 2 120 mm के RGB फैन और रेयर में 120 mm का एक RGB फैन प्री इंस्टॉल्ड मिलता है। और अगर हम इसके फैन सपोर्ट के बारे में बात करें तो आप इसमें 120 mm के 3 या तो 140 mm के 2 फैंस फ्रंट साइड पे लगा सकते हैं। और अगर टॉप की बात करें तो आप इस पे 120 mm के 2 फैन लगा सकते हैं टॉप में, और इसके अंदर आपको डस्ट फिल्टर मिलेंगे फ्रंट और बॉटम पे। अगर आप इसकी ऑनलाइन प्राइस देखें तो आपको ये एमडी कंप्यूटर्स पे 5,950 तक मिल जाएगा। अगर आपको ये पीसी बिल्ड में थोड़े पैसे बचाने हो तो आप ये कैबिनेट को छोड़ के दूसरा कोई सस्ता वाला कैबिनेट देख सकते हैं। अगर मॉनिटर के बारे में हम बात करें तो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया है LG 22MP 68VQ। ये एक IPS पैनल है, तो इसकी कलर एक्यूरेसी अच्छी है कंपेयर टू TN पैनल। इसमें आपको 5 मिलीसेकेंड का ग्रे टू ग्रे रिस्पॉन्स टाइम देखने मिलता है। ये एक फुल HD 1080p का मॉनिटर है जिसमें आपको 75 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट मिलती है, और साथ में ही AMD फ्री सिंक मिलता है। AMD फ्री सिंक का मतलब यह है कि अगर आपके पास AMD का ग्राफिक्स कार्ड है तो आप इसमें फ्री सिंक ऑन कर सकते हैं और आपको स्टटरिंग और टेयरिंग बिल्कुल देखने नहीं मिलेगी। इसके अंदर आपको HDMI DVI-D का पोर्ट मिलेंगे। इसकी अगर आप ऑनलाइन प्राइस चेक करेंगे एमडी कंप्यूटर्स पे तो आपको ये 9,650 रुपीज़ तक मिल जाएगा। तो गाइज ये था हमारा पीसी बिल्ड वीडियो, और उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और अगर पसंद आया हो तो आप प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट करें। अगर आपके कोई भी क्वेश्चंस हैं तो आप नीचे कमेंट में मुझे बता सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।